तो दोस्तों, अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हैं तो आपको दिक्कत होती है वीडियो रिकॉर्डिंग करने में। और वीडियो रिकॉर्डिंग करने में आपको बहुत सारा सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है वीडियो एडिटिंग करने के लिए। या तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है यूट्यूब माइक के लिए। तो यूट्यूब माइक के लिए आप इतना परेशान होते हो, जो जो न्यू न्यू यूट्यूबर होते हैं ना, उन लोगों के पास शुरू में तो पैसे नहीं है, इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये सब सोचते हैं, इनकम होगा क्या नहीं, ऐसा सोचते हैं। तो इस वक्त मैं भी एक न्यू यूट्यूबर हूँ, तो मेरे को सोचना पड़ा था कैसे इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन किया जाए, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। वही ढूंढने में थोड़ा वक्त लगा, लेकिन बहुत आसान तरीका निकल आया है। तो ये आपको बहुत हेल्पफुल होगा। ये माइक जो है, ये लगभग 100 के आसपास इसका खर्चा होगा। तो आपको थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। और इसका जो साउंड इफेक्ट है वो बहुत ही धमाकेदार है, बहुत ही पावरफुल साउंड इफेक्ट है वो। तो आपको बहुत सारे तरीका ऐसा मिला है कि एक 3 पिन वाला प्लग ले लो और एक माइक ले लो, खरीद के एक 10-20 का माइक ले लो। तो उसको कनेक्ट करने के बाद आपको रिकॉर्डिंग चालू। हम भी वो किए थे, लेकिन कम नहीं हुआ। तो हम उस वीडियो को फेक नहीं कह सकते कि क्योंकि मैं ऐसा हो भी सकता है कि मैं सही तरीके से उसको ज्वाइन नहीं किया, लिंक नहीं किया, या मेरे फ़ोन पे वो वर्क नहीं करेगा, ऐसा तो मैं उस वीडियो को फेक नहीं कर सकता। तो हम दूसरा रास्ता ढूंढ लिया। दूसरा रास्ता ये दोस्तों कि आपको कोई भी वायर का ज़रूरत नहीं होगा, ये बिल्कुल वायरलेस होगा। और इसका आपको जो प्राइस लगेगा वो लगभग 100 के आसपास, 100 के ज़्यादा तो कभी नहीं होगा। तो ठीक है, ऐसा एक तरीका निकला है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मार्केट से एक आईपॉड का बोर्ड खरीदना पड़ेगा, आईपॉड बोर्ड। तो आईपॉड बोर्ड ये एक तरीका का होता है, ये एक आईपॉड का बोर्ड है। दूसरा आईपॉड का बोर्ड है, ये एक है। तो यहाँ पर दो तो अलग अलग आईपॉड का बोर्ड है, लेकिन आपको कौन सा खरीदना है। देखिए, ये जो है यहाँ पर कोई भी इस बोर्ड में देखिए ये ब्लूटूथ वाला नहीं है। हमने बोली आपको क्या, हम वायरलेस माइक। तो आपको वायरलेस, इसका मतलब क्या है, ब्लूटूथ वाला आईपॉड का बोर्ड। तो ब्लूटूथ वाला आईपॉड का बोर्ड को ही खरीदना है, ठीक है। तो एक ब्लूटूथ वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखिए हम चारों साइड घुमा के दिखा देते हैं आपको। इस साइड में, इस साइड में, इस साइड में देखिए कोई भी माइक नहीं है। देखिए, मैं तो इंजीनियर तो नहीं हूँ, तो इसलिए तो फंक्शन तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन आपको ये एक बात तो है। लेकिन यहाँ पर तो माइक नहीं है, तो ये ब्लूटूथ वाला आईपॉड का बोर्ड नहीं है। तो इस बोर्ड से मेरे कुछ काम नहीं चलेगा। तो आप लोग इस बोर्ड को मत खरीदे। तो आप लोग कौन सा बोर्ड खरीदेंगे जो कि एक ही रेट में होगा लगभग। तो आपको कौन सा बोर्ड खरीदना है, वो तो ब्लूटूथ वाला चाहिए ना। तो ब्लूटूथ वाला के लिए क्या होगा, देखिए ये एक तरीके का ब्लूटूथ वाला आईपॉड का बोर्ड है। तो यहाँ पर देखिए इस साइड में देखिए ये यूएसबी केबल वाला, ये ऑन ऑफ करने वाला, ये चार्जिंग करने वाला, ठीक है। तो दूसरे साइड में देखिए, इस साइड में एक तो माइक आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो है ये है आपका माइक। यही माइक से आपको काम चलाना पड़ेगा। तो काम कैसे चलाएंगे, तो इस बोर्ड तो हम तो मेरे को मिला है, ये बोर्ड बहुत अच्छा बोर्ड है, इसमें सब फंक्शन दिया हुआ है। लेकिन आपको शायद कुछ बोर्ड ऐसे भी मिल सकता है जहाँ आपको वायर को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मेरे को दो ठो वायर जोड़ने का पॉइंट है, एक बैटरी का लाइन है, एक तो स्पीकर का लाइन है, ठीक है। तो यहाँ पर तो इसने केबल का सिस्टम, जैक का सिस्टम कर दिया, तो हमने वो जैक खरीद लिया। लेकिन कभी कभी आपको हो सकता है इसका दूसरा साइड देखिए ऐसे ऐसे मिल सकता है आपको। तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको वायर जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। वायर जोड़ के कनेक्ट करना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा, आप वायरलेस कनेक्टेड हो जाओगे, वायरलेस। आप कैमरा को कहीं भी रख के वीडियो शूट कर सकते हो। लगभग 10 मीटर तो कर ही सकते हो। 10 मीटर का मतलब आपको तो पता ही है, 10 मीटर का मतलब क्या होता है। तो इतना आसान तरीका, इससे आसान तरीका और क्या हो सकता है। इतना कम खर्चा में 100 के लगभग, 100 के नीचे होगा ये जो बोर्ड से जो आईपॉड बनता है वो आपको लगभग 200 के आसपास मिलता है। लेकिन आप सिर्फ इस बोर्ड को खरीदोगे तो आपको 100 के आसपास मिल ही जाएगा। देखिए, आप एक वायर वाला हेडफोन जैसा बहुत ही लो माइक खरीदोगे तो भी आपको एक 150-200 के आसपास लग ही जाएगा। लेकिन इस बोर्ड के लिए आपको सिर्फ लगेगा 100 रुपया। तो ये इस बोर्ड को खरीदने के बाद हम लोग क्या करेंगे, तो अगर आपके पास कोई मोबाइल का बैटरी है
मोबाइल का बैटरी है तो आपको कोई डरने का कोई ज़रूरत नहीं है। मोबाइल के बैटरी के साथ इस केबल को जोड़ दीजिए। हमने जोड़ दिया पहले से, देखिए इसका एक प्लस वाला और एक माइनस वाला पॉइंट्स है। हम वीडियो लेंथी हो जाएगा इसलिए इसको जोड़ के रखे हैं, ठीक है। तो ये मेरे घर पे रखा था एक बैटरी, मोबाइल बैटरी है, तो इसको हम क्या किए, आप ये जो केबल है, ये केबल कौन सा केबल है देखिए, आपको बोली थी कि आपको ए पॉइंट भी मिल सकता है, आपको दूसरा वाला ए पॉइंट भी मिल सकता है। तो मेरे पास इस फैसिलिटी है, इसका फैसिलिटी है, तो हम इसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए ए भी खरीदना पड़ेगा आपको, ये लगभग 1 रुपये 2 रुपये का, ठीक है। तो इसको कनेक्ट करने के बाद, बैटरी के साथ कनेक्ट करने के बाद इसको, तो अब जब भी इसको बैटरी से कनेक्ट करोगे तो इसको करना पड़ेगा ऑन। हमने इसको ऑन कर देते हैं अभी इस स्विच के जरिए। तो ये ऑन ऑफ का स्विच है, हम इसको कनेक्ट कर देते हैं। ये कनेक्ट कर दिया तो इसमें ऑन हो गया बोर्ड, ठीक है। अभी हमको क्या करना पड़ेगा, मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि हमने बोली थी ये है वायरलेस माइक, ठीक है। और इसका साउंड भी आपको बहुत ही पसंद आएगा, और न्यू यूट्यूबर्स के लिए यही सबसे अच्छा माइक है, ये तो मेरे को लगता है। तो इसके बाद आपको करना पड़ेगा ब्लूटूथ को ऑन। तो इससे पहले एयर फ्लाइट को ऑन कर देते हैं। हाँ, अभी का ब्लूटूथ ऑन करना है अपने मोबाइल पर ब्लूटूथ ऑन करने के बाद आपको कनेक्ट करना पड़ेगा इस डिवाइस के अंदर, ठीक है। तो मेरा कनेक्ट हो गया, तो अभी इसमें देखिए हम इसके अंदर बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर ऐसे बात कर रहे हैं, देखिए। तो अभी हम इस माइक से आपको बात कर रहे हैं। तो दोस्तों आप भी जो वीडियो यहाँ पर चल रहा है आपको, उसका जो वॉइस है ना, वो इस माइक से रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। तो हम दूर में जाके दिखा देते हैं कितना, ये देखिए ये वायरलेस है, कोई वायर का यहाँ पर कनेक्ट नहीं है, ठीक है। ये ऑन है, कनेक्टेड है, आपको दिखाई दे रहा है शायद मोविजन के जरिए। जब हम ब्लूटूथ ऑन किए थे तब आपको दिखाई दिया। तो ये देखिए ये वायरलेस है, हम इस माइक के अंदर बात कर रहे हैं, और ये साउंड वहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। तो ये करने से आपको फायदा क्या मिलेगा, देखिए इतना दूर से भी हम वीडियो को शूट कर सकते हैं, कितना भी दूर जाओ लेकिन वीडियो को शूट कर सकते हैं आप जल्दी। और यही माइक आपको बहुत ही कम आएगा, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है जो सिंगल यूट्यूबर्स होते हैं, क्योंकि जिन लोगों का टीम नहीं है ना, तो उन लोगों को क्या करना पड़ता है, कैमरे को एक जगह रखना पड़ता है। रखने के बाद और जब दूर में जाके या कुछ काम करना पड़ता है, वहाँ पर दोनों हाथ का इस्तेमाल करना पड़ता है। तब वो लोग क्या करेगा, वो लोग शॉर्ट डिस्टेंस का वो जो माइक है वही यूज़ करेगा। वो यूज़ करने से क्या होगा, तो वो यूज़ करने से आपको बहुत ही तकलीफ पहुँच सकती है। लेकिन ये जो वायरलेस है दोस्तों, यकीन मानिए इसका रेट आपको लगभग 100 के आसपास पड़ेगा, ठीक है। तो इसको इस्तेमाल करके बहुत ही अच्छा वीडियो बना सकते हो, ठीक है। ओके गाइज, तो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।